कला पत्थर में घुसते ही सबसे पहले चौक दिखता है, जहां बाबा तिलका माझी की मूर्ति पूरे गांव को साहस और सम्मान का एहसास कराती है। चौक से आगे बढ़ो तो स्कूल की बच्चों वाली हंसी और थोड़ा आगे दुकान की रोज की चहल पहल गांव को जिंदा रखती है। पंचायत की तरफ जाती गलियां साधारण सही, लेकिन हर कदम पर अपनापन छोड़ जाती है। और गांव का अच्छा सड़क जो बाहर की दुनिया जोड़ता है, पर दिल वो हमेशा चौक पर ही ठहर जाता है। अब बताओ, आपके गांव में क्या फेमस है? कमेंट में लिखो।